जैसा कि आप लोगों ने देखा, इतनी बड़ी ट्रक हमारे पहलवान ने पलटा दिए। हाँ, है कोई और मुकाबला करने वाला? पहलवान से और पहलवान को खटमल के जैसा मसल के फेंक दूंगा। पहलवान चला जा तू भी। अरे इतनी जोर जोर से बाल मत झटक, सब जुआ गिराएगा क्या हमारे आंग पे? यार तेरे झुपोटे तो बहुत खूबसूरत है बा। अब तो तेरे को झुपोटा पकड़ के मारूंगा तेरे। अब हमारे पहलवान का मुकाबला करेंगे ये झुपड़े पहलवान। 1 2 3। ये झुपड़े पहलवान तो बहुत हाइटेड है, ये पहलवान को जरूर मारेगा। अरे वाह झिपड़िया, तेरे तो झिपोटिया बहुत खूबसूरत है रे। अब तेरे झिपोटिया पकड़ के मारूंगा। अब ये पहलवान समझा दे रहा, बाल की मजाक मत करना। अरे पहलवान मैं क्या बोल रहा, मैं तेरे से ऐसे हार आता, बाकी मेरे बाल को कुछ मत कर। हार जा फिर। ये मैं क्या देख रहा हूँ, झिपरे पहलवान तो बिगर लड़े ही मैदान छोड़ के भाग गया। क्या रे बाप रे, इतनी बड़ी ट्रक पलटी कर दिया हमारे पहलवान ने, तो मैं क्या लग रहा है? ये सोचकर उसने पहले हरी मान लिया और हमारा पहलवान फिर जीत गया। है कोई और मुकाबला करने वाला जो पहलवान के साथ मुकाबला कर सके? मैं लड़ूंगा पहलवान से। अरे वही देखना, चढ़ का टुकड़ा। पहलवान इसको छोड़ना मत है। हाँ अरे अब तो इसको छोड़ने की बात तो दूर की बात है, पहले मैंने टेढ़ा करा था, अब बीच में तो तोड़ डालूंगा उसको, और ऐसा तोड़ूंगा कि कभी बीच में घुसना ही नहीं होना इसने। चले। अरे अरे पहलवान ये केकड़ों को छोड़ मत है। हाँ दे इसको लुढ़का के आज। मैं तोड़ के फेंक देता आज उसको। मैं 1 2 3 बोलूंगा नहीं, अब बार बार के तुम्हारा नौकर है क्या? लगता ना पहलवान ये पावर बैंक लगा के आया, एक भी काली उतरी हुई नहीं दिख रही, फुल पावर में दिख रहा। इसके साथ ना तू पहले वाली आइडिया से जीत सकता पहलवान, ऐसे नहीं जीत सकता, तू गरम पड़ जाएगा नमया टिकम। चल पहलवान। आमा आ आओ, ये तो कमाल हो गया, आज पहलवान हार गया और नम्या टिकम जीत गया। क्या? हाँ सुनो सुनो सुनो, अगर आपको हमारा ये वीडियो पहलवान का WWF अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने तमाम दोस्तों में शेयर करें और अच्छी अच्छी कमेंट करें। और हाँ दोस्तों, हमारा YouTube चैनल खानदेश के सुपरस्टार को सब्सक्राइब करें।